welcome to Original Education। 35,277 पोस्टेज रेलवे में रिक्वायरमेंट ओपन हो चुकी हैं स्टूडेंट्स। 35,277 पोस्ट रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड्स द्वारा जारी की गई हैं। लास्ट डेट है यहाँ पर स्टूडेंट्स आपकी मेंशन की गई 31 मार्च 2019। पोस्ट नेम आपकी है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की आपकी पोस्ट है। नंबर ऑफ पोस्टेज है 4,319 पोस्टेज यानी कि सीट्स आपकी खाली है। सैलरी यहाँ पर मेंशन की गई ₹19,900 इस वैकेंसी में आपको सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन जूनियर कम क्लर्क टाइपिस्ट के लिए आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए अंडर ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ 12th +2 स्टेज और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट इस वैकेंसी के लिए आपकी रिक्वायर्ड है 18 to 30 ईयर्स। 18 साल से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो, और 30 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। जनरल कैटेगरी के लिए 30 साल लास्ट एज रखी गई है एंड एज रिलैक्सेशन ST SC OBC कैंडिडेट्स एंड फिजिकली हैंडीकैप स्टूडेंट्स ऑब्वियसली आपको दिया जाएगा। पोस्ट नेम नेक्स्ट पोस्ट है आपकी अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए भी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है 760 सीट्स खाली हैं। सैलरी इस वैकेंसी के लिए आपको दी जाएगी ₹19,900 आपको सैलरी दी जाएगी। क्वालिफिकेशन आपकी इस वैकेंसी के लिए होनी चाहिए अंडर ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ 12th +2 स्टेज और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन बोर्ड से रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से आपकी 12th क्लास कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट आपकी यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 30 ईयर्स यानी कि 18 साल से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए अगर इस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करते हो तो, और 30 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट है स्टूडेंट्स आपकी जूनियर टाइम कीपर की आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है 17 पोस्ट यानी कि 17 सीट्स खाली हैं एंड सैलरी ₹19,900 इस वैकेंसी में आपको दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आपकी अंडर ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ 12th +2 स्टेज और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन यानी कि 12th क्लास आपकी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 30 ईयर्स। अगर इस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 30 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। जनरल कैंडिडेट्स आपकी एज 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। पोस्ट नेम नेक्स्ट पोस्ट है आपकी ट्रेन्स क्लर्क की आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है आपकी 592 सीट्स यानी कि 592 पोस्टेज खाली हैं, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इस वैकेंसी में आपको दी जा सकती है ₹19,900। क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस वैकेंसी के लिए आपकी अंडर ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ 12th +2 स्टेज और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन। 12th क्लास आपकी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट आपकी यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 30 ईयर्स। अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो आपकी एज 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर मेंशन की गई है पोस्ट नेम है स्टूडेंट्स आपकी कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है 4,940 पोस्टेज इसमें खाली हैं। सैलरी यहाँ पर मेंशन की गई इस वैकेंसी के लिए आपको सैलरी दी जा सकती है ₹21,700 आपको सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन इस वैकेंसी के लिए आपकी होनी चाहिए अंडर ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ 12th +2 स्टेज और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन। ओके, एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 30 ईयर्स। अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी एज 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट नेम है यहाँ पर ट्रैफिक असिस्टेंट की भी आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर मेंशन की गई 88 पोस्टेज यानी कि 88 सीट्स अवेलेबल हैं। सैलरी आपको यहाँ पर मेंशन की गई ₹25,500 आपको सैलरी इस वैकेंसी में दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन इस वैकेंसी के लिए आपकी रिक्वायर्ड होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। जो भी आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से ही कंप्लीट होनी चाहिए और फुल प्रूफ होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स यानी कि इस वैकेंसी के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट है आपकी गुड्स गार्ड की भी पोस्ट स्टार्ट हो चुकी हैं, वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पर मेंशन की गई 5,748 पोस्टेज यानी कि 5,748 सीट्स अवेलेबल हैं। अगर इंटरेस्टेड हो स्टूडेंट्स आप तो अप्लाई कर सकते हो। सैलरी दी जाएगी ₹29,200।
इस वैकेंसी में इतनी सैलरी दी जा सकती है। इस वैकेंसी के लिए गुड गार्ड्स के लिए आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। ये भी यूनिवर्सिटी डिग्री से आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स। अगर इस वैकेंसी के लिए गुड गार्ड्स के लिए आप अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा भी आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर मेंशन की गई सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पर 5638 पोस्ट्स यानी कि सीट्स खाली हैं। सैलरी ₹29,200। इस वैकेंसी में आपको सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से ही आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स, यानी कि इस वैकेंसी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा भी आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर मेंशन की गई सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पर 2873 पोस्टेस खाली हैं, सीट्स अवेलेबल हैं। सैलरी ₹29,200 इस वैकेंसी में आपको दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन आपकी यहाँ पर मेंशन की गई ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। ग्रेजुएशन आपकी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से ही कंप्लीट होनी चाहिए। सर्टिफिकेट्स आपके फुल प्रूफ होने चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स, यानी कि अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा भी आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट है स्टूडेंट्स आपकी जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की वे भी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर मेंशन की गई 3164 पोस्ट्स यानी कि सीट्स खाली हैं। सैलरी मेंशन की गई ₹29,200। इस वैकेंसी में आपको सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। यूनिवर्सिटी डिग्री से आपकी कंप्लीट होनी चाहिए ग्रेजुएशन, फुल प्रूफ होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स, यानी कि अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा भी आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट नेम यहाँ पर मेंशन की गई सीनियर टाइम कीपर की आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट 14 पोस्टिंग यानी कि 14 सीट्स खाली हैं। अगर इंटरेस्टेड हो तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हो। सैलरी यहाँ पर मेंशन की गई ₹29,200। इस वैकेंसी में आपको सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। ग्रेजुएशन आपकी यूनिवर्सिटी डिग्री से ही कंप्लीट होनी चाहिए, फुल प्रूफ होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स, यानी कि इस वैकेंसी के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा भी आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट नेम यहाँ पर मेंशन की गई कमर्शियल अप्रेंटिस की आपकी वैकेंसीज ओपन हो चुकी है। नंबर ऑफ पोस्टेज यहाँ पर मेंशन की गई 259 पोस्टेज, यानी कि 259 सीट्स अवेलेबल हैं। इंटरेस्टेड हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। सैलरी यहाँ पर मेंशन की गई ₹35,400। इस वैकेंसी में आपको इतनी सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन इस वैकेंसी के लिए आपकी नीड होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। फुल प्रूफ होनी चाहिए आपकी ग्रेजुएशन एंड गुड यूनिवर्सिटी से, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से ही कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई 18 to 33 ईयर्स, यानी कि अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा भी आपकी एज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट नेम यहाँ पर मेंशन की गई है स्टेशन मास्टर की भी वैकेंसीज ओपन हो चुकी हैं। नंबर ऑफ पोस्ट है 6,865 पोस्टेस खाली हैं। सैलरी रुपीज़ मेंशन की गई है ₹35,400। इस वैकेंसी के लिए आपको इतनी सैलरी दी जा सकती है। क्वालिफिकेशन आपकी इस वैकेंसी के लिए होनी चाहिए ग्रेजुएट पोस्ट विद मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ अ यूनिवर्सिटी डिग्री और इट्स इक्विवेलेंट। जो भी आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री है वो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से ही कंप्लीट होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की गई है 18 to 33 ईयर्स, यानी कि अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो आपकी एज 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 33 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। हाउ टू अप्लाई? इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स में अप्लाई ऑनलाइन थ्रू द ऑफिशियल वेबसाइट ऑन बिफोर 31 मार्च 2019।
31 मार्च 2019 से पहले इस वैकेंसी के लिए आपको अप्लाई करना है एंड आप ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं www.indianrailway.government.in। इस वेबसाइट पर जाकर आप सारा PDF चेकआउट कर सकते हैं। PDF में सारी इस जॉब से रिलेटेड जानकारी दी गई है एंड आप चेकआउट कर सकते हैं। एंड आप स्टूडेंट्स अगर इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हो तो आपके सारे सर्टिफिकेट्स फुल प्रूफ होने चाहिए, सारी डॉक्यूमेंट्स आपकी फुल प्रूफ होनी चाहिए एंड आप वाइट पेपर ब्लैक इंक पेन या फिर ब्लू इंक पेन से ही सिग्नेचर कीजिएगा। सिग्नेचर अपने कैपिटल वर्ड्स में मत कीजिएगा एंड फोटो आपकी पासपोर्ट साइज होनी चाहिए एंड कलर फोटो होनी चाहिए, ब्लैक एंड वाइट फोटो नहीं चलेगी। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया है स्टूडेंट्स, इस बात का आपको ध्यान रखना है एंड आप www.indianrailway.government.in इस वेबसाइट पर जाकर PDF चेकआउट कर सकते हैं। PDF पूरा पढ़िएगा एंड केयरफुल पढ़िएगा स्टूडेंट्स। 31 मार्च 2019 आपकी लास्ट डेट है, उससे पहले आपको अप्लाई करना है। डिफरेंट वैकेंसीज हैं, डिफरेंट क्वालिफिकेशन है, आप चेकआउट कर सकते हैं। डिफरेंट सैलरी है, आप जिस भी क्वालिफिकेशन में इंटरेस्टेड आपने कंप्लीट की है, जो भी क्वालिफिकेशन है, जिस भी वैकेंसी में इंटरेस्टेड हो, PDF चेकआउट कीजिए एंड देन फॉर्म फिलअप स्टार्ट करिए। ओके, 31 मार्च 2019 आपकी लास्ट डेट है। www.indianrailway.government.in इस वेबसाइट पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इस वैकेंसी से रिलेटेड सारा PDF वहाँ खुल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं एंड पूरा पढ़िए एंड केयरफुली पढ़िएगा। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए स्टूडेंट्स, शेयर कीजिए उन स्टूडेंट्स तक, उन फ्रेंड्स तक जिन्हें मेरी इस वीडियो से हेल्प मिल सके एंड मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं न्यू जॉब से रिलेटेड वीडियोस आपको प्रोवाइड करवाती रहूँ। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।